बहुत गहरी अंधेरी रात थी। हर जगह सिर्फ सन्नाटा छाया हुआ था। राहुल, एक उभरता हुआ लेखक, अपनी नई कहानी की तलाश में इस जंगल में आया था। उसके हाथ में सिर्फ एक टॉर्च और एक नोटबुक थी। वो जानता था कि इस जंगल में घुसना खतरे से खाली नहीं है, लेकिन उसकी जिज्ञासा उसे यहां खींच लाई थी। जंगल के अंदर घुसते ही राहुल ने महसूस किया कि उसके कदमों की आवाज उसके कानों में गूंज रही है। पेड़ों की शाखाओं के बीच से हवा की वो साए साए आवाज उसे बेचैन कर रही थी। अचानक उसकी टॉर्च की रोशनी कुछ चमकते हुए दिखती है। उसने पास जाके देखा तो वो एक पुराना सा जंग लगा हुआ लोहे का दरवाजा था, पर यह दरवाजा अजीब तरीके से जंगल के बीचों बीच कहां से आया। देखने में वो दरवाजा ऐसा लग रहा था जैसे कि वो किसी दूसरी दुनिया में जाने का दरवाजा है। राहुल ने दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन वो जाम था। उसने अपनी पूरी ताकत लगाई और दरवाजा अचानक से चरमराता हुआ खुल गया। दरवाजे के पीछे उसे एक गहरा संकरा रास्ता दिखा जो अंधेरे में कहीं खो जा रहा था। राहुल की जिज्ञासा और बढ़ गई। उसने अपनी टॉर्च की रोशनी उस तरफ मोड़ी और अपना कदम बढ़ाया। जैसे जैसे राहुल आगे बढ़ने लगा, रास्ता संकरा होता जा रहा था। उसे दीवार पर कुछ अजीब अजीब चित्र दिखने लगे। ये चित्र किसी पुरानी सभ्यता को प्रतीत कर रहे थे। राहुल ने अपनी नोटबुक निकाली और उसे नोट करने लगा। वो रास्ता उसे एक बड़े से कमरे में ले गया। कमरे के बीचों बीच उसे एक बड़ा सा ताबूत रखा हुआ दिखा। उस ताबूत के ऊपर कुछ अजीब से रहस्यमयी निशान बने हुए थे। राहुल ने धीरे से अपना हाथ बढ़ाया और उस ताबूत को छुआ। अचानक ताबूत से ठंडी सी हवा का झोंका निकला और दीवार पर जो चित्र बने हुए थे वो जिंदा हो उठे। राहुल की धड़कन तेज होने लगी। वो पीछे हटने लगा, लेकिन तभी ताबूत का ढक्कन खुल गया। जैसे ही धूल हटी, राहुल ताबूत के पास गया। उसने देखा कि ताबूत के अंदर एक धूल से भरी हुई किताब रखी हुई है। उसने हिम्मत जुटाकर किताब को उठाया और उसे खोल के देखा। किताब के पन्नों पर अजीब सी भाषा में कुछ लिखा हुआ था जिसे वो समझ नहीं पा रहा था। तभी उसे एहसास हुआ कि किताब के पन्ने धीरे धीरे चमकने लगे हैं। अचानक किताब के पन्नों में से एक धुआं सा निकला और उसने पूरे कमरे को घेर लिया। राहुल घबरा गया। उसने ताबूत में उस किताब को वापस डालने की कोशिश की, लेकिन किताब जैसे उसे अपनी तरफ खींच रही थी। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और जब उसने आंख खोली तो वह उसी जंगल में वापस आ गया था, लेकिन अब वो दरवाजा गायब हो चुका था। राहुल समझ नहीं पा रहा था कि जो उसने देखा वो सच था कि उसकी कल्पना थी। राहुल ने तुरंत ही जंगल से निकलने का फैसला किया। उसने अपनी नोटबुक चेक की, लेकिन उसमें कुछ लिखा हुआ नहीं था। क्या वो सब सिर्फ एक सपना था? वो ये सब सोचते हुए जंगल से बाहर आ गया। तभी हल्के से उसके कानों में किसी की फुसफुसाहट सुनाई दी। राहुल, तुमने दरवाजा खोल दिया है।
अब तुम सच्चाई से कभी भी भाग नहीं पाओगे। राहुल का चेहरा पसीना पसीना हो गया था। उसके मन में अनगिनत सवाल उठ रहे थे। वो इस रहस्य को सुलझाने के लिए वापस जंगल के अंदर जाएगा या नहीं, ये सोचकर उसका दिल दहल रहा था। रहस्य का ये खेल अभी खत्म नहीं हुआ था। आगे सुनते रहिएगा।